अरे भैया, हमने ट्रैक्टर तो खरीद लिया, अपन आजकल कोई धंधा ही नहीं मिल रहा। आपको पता है क्या, कोई धंधा है क्या? नहीं भैया, हमको भी नहीं पता। अरे ये किस चीज का मैसेज है? अरे हमारी यूट्यूब की फर्स्ट पेमेंट आ गई। अरे भैया मुझे भी दिखाओ। अरे भैया हमारे इसमें तो बहुत सारे पैसे आ गए। अब हमको धंधा करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अरे हमारे पास तो बहुत सारे पैसे आ गए, हम अब हमको काम करने की जरूरत ही नहीं है, हम तो वैसे ही अमीर हो गए। हाँ भैया, हमको बिल्कुल काम करने की जरूरत नहीं है। अब हम चलो, हम पैसे लेने चलते हैं। ठीक है, चलो भैया चलते हैं। अरे भैया ये ट्रैक्टर लेके चलते हैं। अरे नहीं भैया, 2 ट्रैक्टर और एक ये ले चलते हैं ट्रक। ठीक है भैया, चलो। ठीक है। दोस्तों यहाँ पे तो ट्रेन भी है, पता नहीं ट्रेन क्यों खड़ी है। चलो हम तो चलते हैं। तो दोस्तों हम लोग बैंक पे पहुंच चुके हैं। देखो हमारी पहले से पेमेंट निकाल के रखी है, तो चलो अब जल्दी से लेके चलते हैं। चलो दोस्तों, हमने तो इधर लिया, अब चलो आगे करते हैं, इनको इधर नहीं देखे। चलो भैया, हम अब बढ़ते हैं। चलो भैया, हमने भर लिया है, अब हम आगे चलते हैं और इन भैया को भरने देते अरे भैया, ये क्या कर दिया तूने? ट्रेन को पलटा दिया, अब तो पुलिस आएगी। चलो भगा के ले चलते चलो हैं। भैया जल्दी ले चलो, वरना पुलिस पकड़ ले जाएगी। ठीक है। अरे भैया, ये क्या हुआ? हमारा तो बहुत नुकसान होगा। हमारा ट्रक पलट गया। अभी अब क्या करें? अरे भैया, ये क्या कर दिया तुमने तो पूरे पैसों को भी घेर दिया। पैसों को तो मेरे ट्रैक्टर में दे दे और जेसीबी ला के इसको सीधा कर दे। चलो भैया, मैं नोटों को आपके ट्रैक्टर में रख देता हूँ। भैया जल्दी से आओ, अब जेसीबी लेके आओ और इसको सीधा करो।
ठीक है भैया, मैं गाने के लिए जाता हूँ। चलो भैया, हम अब इसको उठाते हैं। चलो भैया, हमने सीधा कर दिया है। अरे भैया, हमारे पास पैसे है, अब आप जेएसपी को दल लो। जेएसपी को कौन लेके जाएगा? ठीक है भैया, मैं जेएसपी को दल लेता हूँ। चलो भैया, अब चलते हैं। तो दोस्तों, अब हम घर पे पेमेंट को लेके आ चुके हैं। तो बहुत सारी पेमेंट है, तो आप लोग लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और कमेंट में बताना हमारी पेमेंट कितनी है।